कहाँ जा रहा है मेरे भैया? और इसको तो पर्स भी क्या कर रहा है? अरे एक्सक्यूज मी, मेरा पर्स गिरा क्या यहाँ पे? नहीं। अरे यार, उसमें 10,000 रुपए थे और मुझे 1,000 रुपए की बहुत अर्जेंट जरूरत थी यार। 10,000? 10,000 रुपए? एक काम करती हूँ, 1,000 रुपए दे देती हूँ, 9,000 तो बच जाएंगे। एक काम करो, आप ये 1,000 रुपए रख लो प्लीज, आपकी हेल्प भी हो जाएंगी। ओके थैंक यू, आप बहुत अच्छे हो, थैंक कर यू। दी इसकी। चलो, 9,000 तो बच गए। ये पार्टी करूंगी अब तो। तेरी जैसी के साथ ऐसा ही होना